हेलो फ्रेंड्स। आज हम पढ़ेंगे बहुत ही इंटरेस्टिंग और स्मॉल टॉपिक ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। इट इज अ स्मॉल ट्रायंगुलर इंटरवल प्रेजेंट ऑन आवर बैक। ठीक है, तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इसके बाउंड्रीज, फ्लोर, यूजेस एंड इम्पोर्टेंस। सबसे पहले बाउंड्रीज देखते हैं। तो मीडियल बाउंड्री बना रहा है लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपेजियस मसल, लेटरल बाउंड्री मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुलर एट शोल्डर बोन, इंफीरियरली आते हैं लेटिसिमस डॉर्साई मसल का अपर बॉर्डर। डायग्राम व्यू से देख लेते हैं। देखिए, ये एम से है मतलब मीडियल साइड, लेटरल साइड एंड इंफीरियर साइड। ये ट्रायंगल है, उसके ऊपर एपेक्स हो गया। अगर हम देखें मिडिल बॉर्डर कौन बना रहा है, तो ये पूरी जो ब्लू से मैंने दिखाई है वो है ट्रेपेजियस मसल। तो ये इसका मिडिल बॉर्डर हो गया, ये इसका लेटरल बॉर्डर। तो मिडिल बाउंड्री बना रहा है इस ट्रायंगल की लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपेजियस। ऐसे ही इधर लेटरली बात करें तो लेटरली बना रहा है मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला, शोल्डर बोन, और शोल्डर ब्लेड भी बोलते हैं इसे। इंफीरियर बॉर्डर की बात करें तो अपर बॉर्डर ऑफ लेटिसिमस डॉर्साई, और नीचे दिखाइए वो है लेटिसिमस डॉर्साई मसल। ठीक है, नाउ कम ऑन द फ्लोर। फ्लोर इज मेड फॉर्म बाय द 6th and 7th रिब। अब 6th and 7th रिब बता रही, तो उन दोनों के बीच में जो स्पेस प्रेजेंट होता है उसे इंटरकॉस्टल स्पेस बोलते हैं, जो कि होता है 6th इंटरकॉस्टल स्पेस, तो वो भी आ जाएगा फ्लोर में। एंड आती है एक मसल जिसका की नाम है रोम्बॉइड मेजर। अब इसके यूजेस और इम्पोर्टेंस देख लेते हैं। तो यही जो हमारी बैक का पार्ट होता है जो कि बिग मसल से कवर नहीं होता है, बाकी सारे पार्ट मोस्टली किसी ना मसल से कवर रहते ही हैं। और जो भी रेस्पिरेटरी साउंड्स आती हैं एपेक्स की, जैसे कि हम कफिंग वाली जो साउंड होती है, कफ हो जाता है जब, तो कुछ आवाज़ें आती हैं लंग्स में ऐसे एपेक्स पर, वो सारी साउंड्स यहाँ पे बेटरली हम सुन सकते हैं इस एरिया से, ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन से। तो देखा होगा डॉक्टर्स वगैरह हैं वो स्टेथोस्कोप जो है इसी एरिया पे लगाते हैं और आराम से उस साउंड्स को सुन सकते हैं। और जो स्वेलोड लिक्विड्स होते हैं, साउंड ऑफ स्वेलोड लिक्विड्स आर ऑस्कल्टेड ओवर द ट्रायंगल टू कंफर्म द ईसोफेजियल ट्यूमर्स। जो भी स्वेलोड लिक्विड्स की जो भी साउंड्स होती हैं वो भी इस ट्रायंगल पे क्लियरली सुनाई देती हैं, तो हम इससे जो है ईसोफेजियल ट्यूमर भी कंफर्म कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही था गाइस। आगे की वीडियो में हम और ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पढ़ते रहेंगे। एंड फॉलो फॉर मोर। थैंक यू।